हेलो स्टूडेंट, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करते हैं फिटल डॉपलर के बारे में। फिटल डॉपलर एक हैंड हेल्ड अल्ट्रासाउंड डिवाइस होता है जो प्रेगनेंसी में बेबी की हार्ट बीट को सुनने और मॉनिटरिंग करने में यूज़ किया जाता है। अब बात करते हैं किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है, ये कैसे काम करता है, उस पर बात करते हैं। अल्ट्रासाउंड वेव जैसे ही मूव करती है और फिटल की हार्ट रेट और ब्लड सेल्स पे टकराती है तो टकराने से वेव में फ्रिक्वेंसी चेंज आ जाता है। उस फ्रिक्वेंसी को मशीन के द्वारा रीड किया जाता है और उसको डिटेक्ट कर हार्ट बीट में कन्वर्ट कर दी जाती है, जिससे कि हमें हार्ट रेट का पता चल जाता है, जिसे हम फिटल डॉपलर से हम चेक कर सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं इसके यूजेस की। फिटल हार्ट रेट को सुनने में, फिटल वेलबींग असिस्ट करने में, हाई रिस्क ऑफ प्रेगनेंसी को मॉनिटर करने में और ब्लड फ्लो को असिस्ट करने में यूज़ किया जाता है। ओके, अब बात करते हैं इसकी टाइप्स की। हैंड हेल्ड डॉपलर होता है, कलर डॉपलर होता है, पल्स डॉपलर होता है, कंटिन्यूएशन वेव डॉपलर होता है। ओके, समझ में आया। नॉर्मल जो फिटल की हार्ट रेट होती है वो 120 से 160 बीट पर मिनट होती है। ओके, अगर आपको हमारी वीडियो नॉलेजेबल या कुछ सीखने को मिलता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।